एबीपी आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना अथवा आगामी दिन में ओडिशा रे प्रबल ठंडा को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा रे केतेक जिला पाई वार्निंग जारी होइछि। तेबे जहाँ जଣାपड़ी आगामी दिन में ओडिशा रे अत्यधिक ठंडा रहिबो। तेबे 24 घंटा भितर बढ़िबो शीतर प्रकोप। एने आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा रे केतेक जिला पाई वार्निंग जारी कर दैछि। तेबे केउ सब जिले में अधिक मात्रा यार प्रभाव रहिछि ताने भिडियो रे संपूर्ण अपडेट पाई परिबे। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। तेबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली रातिर तापमात्रा आहरी कमी पारे। आसंता 24 घंटा भितर बढ़िबो शीतर प्रकोप। केतेक स्थान में रातिर तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री सेल्सियस कमी पारे। एभली पूर्वानुमान कराଯାଇଛି भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु। एही आकलन अनुसार 3 तारिख राउरकेला और केन्दुझर सर्वनिम्न तापमात्रा 10 डिग्री होई पारे। फुलबाणी और सुंदरगढ़ में 9 डिग्री, बारिपदा एवं अनुगुल में 11 डिग्री, कटक एवं भुवनेश्वर में 14 एवं 15 डिग्री सेल्सियस रही पारे। सेपरी दिनक परे अनेक स्थान में पारद सामान्य बढ़ी पारे। 4 तारिख में भुवनेश्वर में 16 डिग्री सेल्सियस, राउरकेला में 11 डिग्री सेल्सियस रही पारे। डिसेम्बर 31 तारिख में रातिर तापमात्रा राज्य में 18टी स्थान में तापमात्रा 15 डिग्री रु कम थिला। झारसुगुड़ा रे 9.2 डिग्री सेल्सियस रही थिला। सुंदरगढ़ रे 10.7 डिग्री सेल्सियस रही थिला। फुलबाणी रे 11 पॉइंट, अनुगुल रे 13, सोनपुर रे 12.9 डिग्री सेल्सियस रही थिला। बालेश्वर रे 13.3 डिग्री, बलांगीर रे 13.5 डिग्री, तालचेर रे 13.6 डिग्री, संबलपुर रे 13.6 डिग्री, भवानीपाटना रे 13.8 डिग्री सेल्सियस रही थिला। सेपरी भुवनेश्वर रे 16.4 डिग्री और कटक रे 15.2 डिग्री सेल्सियस रही थिला। तेबे 3 तारिख में सकाळे अनुगुल और कंधमाल रे घन कुहुडी होई पारे एवं यह आसंता काली मध्ये होई पारे बोली आशंका रहिछि। तेबे सेति आपण माने अलर्ट रहंतु। तेबे आपण माने केउ जिल्लारु आम वीडियो को देखुचंती, आपनक अंचल रे शीतर लहरी केउ भली रहिछि एवं कुहुडी होउछि कि नै ताने वीडियो रे कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करि जणांतु। तेबे यह थिला आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपण मानको भल लागि थाए ताले वीडियो को लाइक करंतु, संगसाथी मानक सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करंतु। जदि हम चैनल रे आपण अछंती प्रथम थर आम चैनल रे आपण वीडियो देखुचंती ताले चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन ओडिशा।